हाँ जी अस्सलाम वालेकुम बड़े भैन भ्राओ क्या हाल है। ठीक हो वालो से तबीयत ठीक है जनाब। अली मकाम रठवा और आम ब्रिज पर तुम अपडेट चेक कर सकने हो कि सड़कें ना जड़ा ना छोटा मोटा कम जारी हो सारी है तुम चेक कर सकने हो। ओ वैस क्या हाल ही हो। मैन सड़क जरा है यानी वजीर आजम ना ओपनिंग हो सी साढ़े तक तो सारा क्लियर है और अगले सिस्टम ही आवे। अच्छा अगले दिन सारा ठीक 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 आधी दिहाड़ी चलती जे आधी दिहाड़ी चलती आधी दिहाड़ी तो बाद खराब हो जाती। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम बड़े भैन भ्राओ क्या हाल है। ठीक हो वालो से तबीयत ठीक है जनाब। अली मकाम रठवा और आम ब्रिज पर तुम अपडेट चेक कर सकने हो कि सड़कें ना जड़ा ना छोटा मोटा कम जारी हो सारी है तुम चेक कर सकने हो। ओ वैस क्या हाल ही ओए कुदर जाने हो सवेरे सवेरे आला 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 अपने या बुने इंशाल्लाह इंशाल्लाह और सब खैर है अल्लाह अल्लाह। बाकी जनाब दोस्तों चेक कर सकने असा वाह जी वाह। ओ बिलावल क्या हाल है ओए ओ कोथा थोड़ी बजाए काम हाँ ये क्या करने हो बे कदों शुरू कर रही है मैन सड़क जरा है यानी वजीर आजम ना ओपनिंग हो सी करसन ना फिर अल्लाह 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 मतलब है चुपड़ चपड़ अल्लाह अल्लाह चलो अल्लाह खैर कर सीधा। बाकी जनाब चेक कर सकने हो कि एक्सवेटर मशीन वाला जना वो सीधी पतरी मिट्टी करना पिया। बाकी वो बेचा रूलर भी तकी सकने हो। चलो अल्लाह खैर कर सी। ऐसा देख सकने हो लो जी वाकया तक सकने हो माशाल्लाह। इधर सफाई सुथराई ना सैड का कम इंतहाई तेजी नाल जारी हो सारी है। बाकी हूँ तकने मिट्टी अगर और ज़रूरत होई तो इंशाल्लाह जड़ा ना कम जारी हो सी। देख सकने जी काम बिजली है मट्टी असल यार ये सड़क गिरती नहीं, ये पानी की निकासी नहीं थी इसकी वजह से ये गड़े पड़े हैं। पानी कोई ना कोई रास्ता तो ढूंढ कब तक
क्या चांस है, कब तक ओपनिंग है? ओपनिंग 10:30 तक तो सारा क्लियर है और अगले चेस्टर ही आवे। अच्छा ये अगले दिन सारा है। ठीक ठीक ठीक। हाँ पुल पर जो लाइटें लगी हुई हैं हाँ। उन पर पोल लगे हुए हैं, उन पर लाइटें कब लगाएंगे? ये पता मर्जी आज शुरू कर दें। आया हाँ मेरे ख्याल शुरू हो गया। मीरपुर चाल नहीं है ना और बंदे ने और काम था। मीरपुर साइड तो साइड शुरू करते हैं। लुक जो है ना वो फाइनल हो रही है। बाकी जनाब देखो तुम माशाल्लाह ए सीन है थोड़े सामने। जी जनाब पटाना स्पीड मारी हुई थी सही, तो बाकी वो रूले ला भी लगे आ वै वो सीधी पतरी करना तो ये सफाई सुथराई करने पे तो चलो अल्लाह खैर करसी। तो हुण जड़ा ना ओपनिंग तो बाद जड़ा ना काम जड़ा होया तो होया वो दसा इंशाअल्लाह। बाकी चलो हर करके अल्लाह ने फजलो करम नाल इंतहाई तेजी नाल कम जारी है सारी भी है। सन चेक करो रूलर वो पिछले साइड लगे आ आधी दिहाड़ी चलती आधी दिहाड़ी चलती आधी दिहाड़ी तो बाद खराब हो जाती। ये जनाब रूले शूले ना कम जारी है सारी है माशाल्लाह। तक सकने हो तो अच्छा जी दोस्तों उस दुकाना को इतना भी रूला शूला मारने पे चलो अल्लाह खैर कर सी। वीडियो ही लाइक शेयर लाजमी करी ओड़े, कमेंट करी ओड़े। बाकी है सूरत हाल थोड़े सामने है समझो भाई ये मिट्टी शिट्टी बाई ना ओपनिंग वगैरह करानियां ने तो सुबह जड़ी है ना इस रोड है ना कम जारी जिल्लै भी होसी ना तुसें जरूर इंशाल्लाह शेयर करसा। बाकी चलो अल्लाह खैर कर सी, अपनी दुआवां याद रखसो, अल्लाह सुनने वाला है।